दोस्तों अगर आपको मीम साउंड इफेक्ट या वायरल बटन साउंड चाहिए जैसे कि डाउनलोड करने स्टेप 1 सबसे पहले गूगल क्रोम पे जाओ, उस पर सर्च करो माई इंस्टेंट डॉट कॉम। सर्च करने के बाद जैसे वेबसाइट ओपन होती है वहाँ किसी भी साउंड पे क्लिक करो और आप वहाँ से MP3 में बिना कॉपीराइट के साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों एक बात का ध्यान रहे, माई इंस्टा पर कई साउंड मूवी या मीम से होते हैं, इसलिए हर साउंड कॉपीराइट फ्री नहीं होता। अगर आप मोनेटाइज वीडियो बना रहे हैं तो लाइसेंस चेक जरूर करें। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक करें और कमेंट करें कि आप किस टाइप की एडिटिंग ट्यूटोरियल देखना चाहते हैं।